अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सरफराज तैमूर एंड वेलकम करता हूं आपको इन्फॉर्मेशन ऑफ बजीज़ बर्ड चैनल पर। उम्मीद करता हूं आप तमाम दोस्त खैरियत होंगे। फ्रेंड्स, मैंने आज अपने बर्ड्स को खीरा दिया था। ये देखें, ये मेरा माशाल्लाह से कॉकटेल का पेयर है। ये पेयर मुझे गिफ्ट आया था, ठीक है। ये मैंने अभी खीरा दिए, इन्होंने देखें खाया भी है, ठीक है, आप देख सकते हैं। और मैं इन्हें पहले भी खीरा देता रहता हूँ, आप देखें, ठीक है। मैंने बोला क्यों ना आप दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर की जाए।